तो राम राम भाइयों, मैं आ चुका हूँ एक और नई वीडियो लेके। और आज की इस वीडियो में आपको जैसे कि आप वीएन मतलब कि आप बहुत सारे ऐप यूज करते हो, जैसे कि मिमिक्री के लिए, साउंड के लिए बहुत सारे साउंड आते हैं, लाइक जैसे कि घंटी के साउंड या फिर बेल आइकन वाला साउंड या फिर हंसने वाला साउंड, जो भी मतलब फनी साउंड रहता है या फिर कुछ भी चीज का, जैसे गाड़ी का साउंड वगैरह, मतलब बहुत सारे आपको साउंड बता रहा हूँ जो कि नो कॉपीराइट है। आपको इसे डाउनलोड नहीं करना है, उसको मैं आपको बताने वाला हूँ जिस ऐप के थ्रू। आपको बस कुछ नहीं करना है, आप जिस ऐप से एडिट करते हो वीडियो को आप उसी ऐप से कर सकते हो बिना डाउनलोड किए। आप लोग जैसे कि बहुत लोग कहीं से यूट्यूब से डाउनलोड करते हो या फिर गूगल से, तो उस सब प्लेटफॉर्म पे आपको नहीं जाना है। आप जैसे कि आप अगर यूट्यूबर हो या फिर कुछ भी वीडियो एडिट करते हो, तो आपको जैसे कि साउंड के लिए जरूरत होगी, तो मैं उस साउंड को, जैसे कि आप वीडियो एडिट करते हो तो वीडियो एडिट के लिए ऐप तो रखते ही होंगे, और सभी लोग रखते हैं। मैं जिस ऐप के बारे में बताने वाला हूँ वो ऐप सभी के पास मिलेगा, तो मैं उसी ऐप के बारे में बताऊंगा। एंड आप कैसे इसको यूज करेंगे, नो कॉपीराइट है, आपको इसमें कोई कॉपीराइट नहीं मिलने वाला। मैं खुद यूज करता हूँ अपना, इससे मतलब कि जो भी वीडियो डालता हूँ मैं उसमें इसको यूज करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ, देखिए वीएन ऐप आप अगर नहीं जानते तो देखिए, आप अगर नहीं है आपके पास तो प्ले स्टोर से इसको सिंपल से डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको वीएन यहाँ पे जाके सर्च कर लेना है। एंड देखिए ये देखिए यहाँ पे ये देखने को मिल जा रहा है, तो इसको आप लोगों को डाउनलोड करना है। तो इसको डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। एंड ओपन करने के बाद आपको कोई सा भी एक, जो भी आपको वीडियो एडिट करना है, तो मैं कोई सा भी एक वीडियो ले लेता हूँ। लाइक मान लो कि मैंने ये वीडियो लिया, ये वीडियो लेने के बाद मैं इस साउंड को म्यूट कर देता हूँ। देखिए तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको सिंपल से यहाँ पे देखिए आपको वीएन ऐप सब लोग यूज करते होंगे, तो यहाँ पे आपको देखिए एक म्यूजिक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टैप टू ऐड म्यूजिक। तो यहाँ पे आपको एक टैप करने के बाद 3 ऑप्शन देखने को मिलते हैं, म्यूजिक, इफेक्ट एंड साउंड। तो आपको इफेक्ट वाले से पे क्लिक कर लेना है। एंड इफेक्ट पे जैसे क्लिक करोगे तो एक सेकेंड में थोड़ा नेटवर्क इशू है। तो यहाँ पे देखो आप किसी भी, देखिए फनी है, अगर देखिए आप फनी चाहते हो तो यहाँ पे देखो ये साउंड आपको मिल जाता है। यहाँ पे एक सेकंड में चेक कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए साउंड सभी मिल जाता है आप जिस टाइप साउंड आपको हर टाइप का फनी यहाँ पे बहुत सारे बंदे ये डाउनलोड नहीं कर पाते। ये देखिए ये वाला साउंड, ये सब यहाँ पे सभी मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे कार्टून, एक देखिए यहाँ पे कार्टून का ऑप्शन देखने को मिला, कार्टून वाले पे भी आप देख सकते हैं बहुत सारा। तो यहाँ से इस तरह से आप बहुत सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। देखिए रिंगिंग में आपको देखिए इस ऐप के थ्रू आप जैसे कि नो कॉपीराइट, अगर आपको नो कॉपीराइट साउंड चाहिए तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड आपको नहीं करना है, आप जिस टाइम अगर वीडियो एडिट करते हो तो उसी टाइम यहाँ से आप डायरेक्ट लगा सकते हो। मैं रुकिए एक सेकंड, देखिए आप एक लगा के दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए मैं अमेजिंग का देखिए आपको यहाँ पे लगाता हूँ। वीडियो पे यहाँ पे लग चुका है, ये देखिए मैं जैसे वीडियो चलेगा यहाँ पे बोल रहा है। तो आप अगर इसको यूज करो, एंड मैं 100% कह रहा हूँ कि इसमें आपको कोई कॉपीराइट नहीं मिलने वाला। एंड सबसे बेस्ट ऐप है जहाँ पे आपको बहुत सारे चीजें देखने, साउंड से इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। तो मैं सजेस्ट यही करूंगा कि आप कहीं से कोई दूसरे प्लेटफॉर्म से डाउनलोड करके कॉपीराइट मत लो, या फिर किसी भी साउंड को डाउनलोड ऐसा मत करो जिससे कॉपीराइट मिले। तो आप यहाँ से डाउनलोड करो एंड यूज करो इस साउंड को, तो आपको कॉपीराइट नहीं मिलेगा। मैं इस अपने यूट्यूब के लिए यूज करता हूँ। तो आई होप कि आज के वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को ऑन कर लो, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो डेली डालते रहता हूँ। अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, अगर आपको लगे कि मेरा वीडियो हेल्प आपके लिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को ऑन कर लो, क्योंकि मैं जैसी वीडियो डालूंगा आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक